काट सकते हैं। कितने खतरनाक कुत्ते हैं गाइस। गाइस अभी हम लोग घर में हैं और अभी हम लोग जाएंगे घूमने। ये लोग गाना सुन रही हैं गाइस। हम लोग जा रहे हैं कमरिया लेक। मैं और विवेक हूँ और मेरे सामने 4 लड़कियां जा रही हैं। अरे अपनी है, वो अपने ही साथ हैं, जो समझिएगा सारी हमारे साथ हैं। ठीक है, हमारी दीदियाँ हैं। तो अभी वहाँ रास्ते में आपको दिखाते जाएंगे क्या हो रहा है। पहुँच के मिलते हैं। हम लोग आ रहे हैं, हम लोग के साथ ये सब लोग हैं। ए हाय करो, हाय करो, हाय। हम तो 10 बार देखते दिन में। तो अभी चल के मिलते हैं। तो गाइस यहाँ पे बहुत सारी गैया हैं और बिब्बू हमारे सामने है। ये किसी की तो कार है और अभी हम लोग आ रहे हैं। ये किसी का तो कुत्ता है। ओए कुत्ते भोग लगे दिन को मर जाएंगे। तू आगे चल, तू मेरे आगे चल। कौन है वो देख कितना अच्छा चल रहा है। यहाँ से सीधे जाएंगे तो बड़ा पत्थर आ जाएगा। बड़ा पत्थर। हम लोग ये देखिए कार खड़ी है, वो गराज है। वहाँ भी देखिए कुत्ता सो रहा है। अभी हम लोग यहाँ हैं। वो पीछे अभी ना अवेन्यू ब्यूटी पार्लर एंड स्पा। और वो कैमरा लगा है तो कैमरे को हम लोग रिकॉर्ड कर लिए। ये देखिए इसके पास कॉक लेनी है, वो टूट गई है। ये जब्बा किराना स्टोर है। उस बिना पैसे के लेके आएगा। देखिए कुत्तों की लड़ाई हो गई है। हम लोग यहाँ पे कार कर ये देखिए 2 कुत्ते मिलके एक कुत्ते को मार रहे हैं। भाई ये सब सही नहीं लगता है। तो हम लोग अभी आधे रास्ते में हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पे। ये देखिए दुकान है, दुकान। ये गाइस कुआं है, कुआं। गाड़ी जा रही है एकदम स्ट्रेट। यहाँ से रास्ता है, एक रास्ता वहाँ से है। हम लोग सीधे सीधे जाएंगे। और नहीं, सामने एक दुकान है, वो सामने रोड है। ये बिब्बू है, बैडमिंटन भी है। नींबू मिर्ची का टोटका है। ये लोग अभी आगे आ रहे हैं। ये कार है गाइस। क्या कार मिली है भाई साहब, ऐसी कार खरीदनी है गाइस। ये बिब्बू है हमारा, पानी पी रहा है। ये पंचर वाले की दुकान है। अभी हम लोग पानी पिएंगे। ये भी कार गाइस उतनी अच्छी, लेकिन वो कार जो है ना, थोड़ा अभी पहुंचने वाले हैं। ये विद्या है, हेलो गाइस कर रही है। ये बिब्बू है और अभी हम लोग रोड में। ये देखिए यहाँ में दोस्त का घर भी है गाइस। ये कैक्टस है, बहुत महंगा। असली की नकली? नकली है गाइस। वो भाई यहाँ पार्क है, बट हम लोग इसके आगे वाले में जा रहे हैं। यहाँ पे पीछे प्लेग्राउंड है, बच्चे खेल रहे हैं। और ये खमरिया लेक। अभी अंदर जाने वाले हम लोग। कुत्ता बहुत है। तो हम लोग पहुँच चुके हैं कहीं पर। पीछे जिम है हम लोग के। अभी हम लोग जिम करेंगे। तो हम लोग यहाँ आ चुके हैं। ये खमरिया लेक, ये खमरिया लेक। तो देख सकते हैं हम लोग जा रहे हैं। तो ये पूरा रास्ता खाली है। ये मैं हूँ, ये दिनेश भैया हैं। हम लोग जा रहे हैं यहाँ से। ये रास्ता है और यहाँ पर कुछ ये मंदिर हैं। ऐसे कुछ लोग रहते हैं क्वार्टर्स में। और आगे के अंकल आ रहे हैं, तो आपसे हम बाद में मिलते हैं। यहाँ बहुत अच्छे फूल हैं, ये देख सकते हैं। अपना भी टाइम पास हो जाता है तस्वीर। देख सकते हैं आप लोग। ये वाला फूल दो हम तोड़ भी सकते हैं। तोड़ लो, देखो देख सकते हो। तो यहाँ पर वाइटल फ्लावर्स है। आप लोग यहाँ बैठेंगे। दिनेश बैठ रहा है, मैं बैठूंगा। वो है यहाँ पे कुछ तो हो रहा है। यहाँ पे ये बिद्दो लोग बैडमिंटन और कुछ लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं। ये बिद्दो है भाई, और ये अमी है, वे लोग खेल रहे हैं।
ऐसे मत बोलो दीदी जी। तो वहाँ कुत्ता सो रहा है। ओए हम लोग अभी बैठे हुए हैं, ये लोग अभी बैठे हुए हैं ये इसके में जूते हैं। इधर पे और कुर्सी के बीच में चल रहा है, ये हमारा है और कुर्सी आउट हो गई। हमारे प्लेट आउट हो गया, तुमको ये वो हमने चाप लिए इसको। पागल हो गए तुम लोग। अरे अब इसमें स्टिंग लगानी पड़ेगी। अरे चल खेलो यार, मारते मारते अबे ये मुंह है मेरा। वीडियो मत खराब करो, चलो। मैं क्या कर रही हूँ? वो बच्ची को देख कहाँ झूल रही है। हार गए ये लोग। जैसे हाँ, ये गेम प्ले होने वाला है, स्टार्ट किया और हार। ओए महाशय इनका गेम चालू हो गया है, ये उठा दिया है और बिब्बू ने नहीं मार पाया है, कुत्ते के पास चला गया। विवेक कुत्ते को भगा दिया है। अब पहल के खेल। हाँ, ये मारा है बिब्बू ने शॉट और ये ऐसे ऐसे खेल लो ना। पोजीशन चेंज। ओए घड़ी उतार के खेल। बिब्बू स्टार्ट करा। नहीं, मैं नहीं रखता ये बिब्बू है। फैंसी है क्या किसी के पास? कुछ कहाँ जा रहे हो? वो लोग भाग गए हैं क्या? अरे गजब यार, हम लोग अभी पानी पिएंगे। तू कैसे खेल रहा था यार? तू पागल है। मैं कैसे टूटा मारता? टूटा हुआ है यार। अरे तू तुझे हाथ वाला दिया तो था। इसे कहते हैं इजी काम को मुश्किल कैसे बनाना। नहीं आ रहा जी। अरे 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 ए चुप रहो एकदम। देखो गाइस, देखो गाइस, वो मारे दे रहे। अब जब वीडियो बंद होगी तब मैं भी करूंगी। चालू है वीडियो। ओ शाम हो गई तब निकलने वाले हैं। ये हमारे साथ बिब्बू है, निकलेंगे, चलते हैं। ये मोर है, ये टंकी जैसा मोर है और यहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हैं। हम लोग अब घर जा रहे हैं सब लोग। आजा। ये हम लोग आधे रास्ता पहुँच गए हैं। ये बिब्बू भाई अपना बॉटल से कैचिंग कर रहा है। देखो क्यों बात। हालांकि सब मोहल्ला जाग गया तेरे। और कुत्ते भौंक रहे हैं यहाँ पे कौन सा कुत्ता है? लेब्रा यू का भी कुत्ता है। बिब्बू से वो नाराज हो गया। फैंस किसके फैंस? बस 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 बस। विवेक के फ्रेंड्स है विवेक। अरे फैंस फैंस गाइस काट सकते हैं। कितने खतरनाक कुत्ते हैं गाइस। रुक जा, तुम स्लो करो। कितने खतरनाक कुत्ते हैं गाइस। रुक जा, तुम स्लो करो। आराम से चलो अच्छा है, अपने पास अपना खुद का था भाई। ऐसे नहीं। भाई कितने खतरनाक कुत्ते हैं भाई, चिपट जाते अभी।